आज हम बताएंगे अगर किसी को खांसी हुई है तो उसका ट्रीटमेंट बताएंगे। ये पुराना नुस्खा है, जड़ी बूटी। ये है अमरूद का पेड़। इसका पत्ती को सुखाकर इसको बॉयल करके हम उसको सेम चाय के तरह यूज करेंगे, जिससे खांसी में उपयोग होता है। और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें और देख ले। ये है अमरूद का पत्ती। इसका पत्ती को सुखाकर इसको पानी में बॉयल करके पी सकते हैं, बहुत ही लाभदायक होता है। सो प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल।